असलक्रम वरह लबरक आई एम नश्रोपा नदा साविर फ्राम लाहौर उम्मीद करती हूँ आप खैरियत के साथ होंगे आज हम लोग जिस टॉपिक पर बात करेंगे वो है जी नोजायदा बच्चों की कब्ज़ का मसला छोटे छोटे नन्हे मुन्ने से बच्चे उनको जिस वक्त कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम हो जाए और जो है वो उनको स्टूल पास ना हो तो छोटे बच्चे जो होते हैं उन क्या होता है उनके पेट के अंदर गैस बनती है अवा हो जाती है जिसकी वजह से बच्चा जौन सा होता है वो हर वक्त रोता रहता है रोता रहता है अक्सर इस तरह की खातें जो होती हैं वो फ़ोन पर इसके लिए मसले मसाइल पूछती रहती हैं कि बच्चा अमूमन इस टाइम पर रोना शुरू कर देता है तो बच्चों को बाजो का जो है वैसे तो छोटे बच्चे को डेली जो है वो स्टूल आना चाहिए लेकिन अगर उनको डेली स्टूल पास जो है वो नहीं होता कॉन्स्टिपेशन का जो है वो प्रॉब्लम रहता है क्योंकि आपको पता है जो बहुत छोटे बच्चे होते हैं वो सिर्फ़ दूध उनकी ग़ा होती है और अगर उनका दूध जो है वो ठीक तरीके से हज़म ना हो तो यही दूध जो होता है ये बहुत जल्द हवा में तब्दील हो जाता है अब जो वो गैस अंदर पेट में बनती है तो जिसकी वजह से बच्चे को परेशानी का सामना करना पड़ता है और फिर वो बच्चा जो है वो रो रो कर ही अपनी माँ को जो है वो बताता है कि उसको ये प्रॉब्लम हो रहा है तो उसके लिए सबसे जौन सी बेहतरीन चीज़ है उसके अंदर यही चीज़ है कि आप बच्चों की आ, उसके अंदर जो है उनको चवरका वगैरह इस एज के बच्चों को आप चवरका इस्तेमाल करवा सकते हैं जो बने बनाए मिल जाते हैं उसको भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं आप ख़ुद से चाहें तो ख़ुद से भी उसको जो है वो तैयार कर सकते हैं तो बच्चों को जो है इसका इस्तेमाल ज़रूर करवाया जाए ताकि उनका जो है वो दूध को हज़म करने में मदद मिले जब उनका दूध प्रॉपर हज़म होगा तो फिर इंशाल्लाह उनको इस किस्म के प्रॉब्लम को फ़ेस नहीं करना पड़ेगा ठीक है इसके अलावा जो कैस्टर ऑयल होता है यानी कैस्टर ऑयल या फिर जो है वो रोगने बादाम ये भी बच्चों को जो है वो इस्तेमाल करवाया जा सकता है कॉलिक ड्रॉप्स आप बच्चों को इस्तेमाल करवा सकते हैं अब जोन सा ऑयल है या फिर रोगने बादाम है ये कितनी मकदार के अंदर इस्तेमाल करवाना है ये बच्चे की जो है वो एज पर यानी बहुत छोटा बच्चा है तो सिर्फ चंद ड्रॉप्स ही दिए जाते हैं और फिर एज वाइज जो है वो हाफ टी स्पून या उससे थोड़ा थोड़ा ज़्यादा उसकी उम्र के मुताबिक बच्चों को इस्तेमाल जो है वो करवाया जा सकता है और अगर मदर फीड पर है और माँ की वजह से उसको ये मसला हो रहा है तो माँ को अपनी ग़ा और अपनी जो है वो सेहत का प्रॉपर ख्याल रखना चाहिए ताकि बच्चा भी जो है वो इससे महफूज रह सके दुआ में याद रखिए असलकुम वरहि वरकू